अच्छा लगा मैं वो हिटने मेरी बात सुना है। पहले ये बच्चे इस तरह पे हमें रखे हैं, ये मम्मा पापा ये इसको इतने मोर हम इस पे पिंजरे रख दिया और इसके ने कुछ रखने चलो गाइस ठीक है, इसको हम हिल लिया पहले से। चलो गाइस चलो हिलने जाते कोई यस गो। और ये अच्छा है, ये भी आगे पे बैठे रखा। ओए हाय, पता नहीं क्या कहते हैं। ओ ये क्या चीज है? ओ सीखो, तुम क्या चीज है? ओ उसके पीछे खींच लो। दे ओ तो पूरे देखे तो अच्छे है।
लगा इस पे, देखिए गाइस। अब इसने बच्चे नहीं दिए, फिर दे दे आपको। सुबह में नींद मानूंगा उड़ाना की। फिर गाइस अब मैं इसको दाना पानी देता हूँ। पानी पड़े मेरे पिंड अच्छे लगे लाइक के दो, कमेंट के दो। बाय बाय। Yeah.